ओह माय गॉड. ओके, मेरे बॉस ने मुझे एक ही मैसेज किया है. उन्होंने कहा है कि इस इंटरव्यू के दौरान मुझे बेहोश होना और रोना बिल्कुल मना है. क्या करूं मैं फिर? What do I even do? You watching FTV Beats, दिल देके देखो. एंड दिल देने की बात की जाए तो दिल मैंने बहुत साल पहले दे चुका हूँ टू दिस सिंगर हु इज गोना बी जॉइनिंग अभी नाउ. शी इज, क्या कहूँ मैं, मतलब कहने को लिए कोई एक्चुअली कोई शब्द ही नहीं है. बिकॉज दिस इज, ये जो मोमेंट है, इस मोमेंट के लिए काफ़ी इंतजार किया है हम सब ने. इनफैक्ट मैंने, मतलब श्रेया घोषाल इज गोना बी जॉइनिंग अस. जब म्यूजिक की बात की जाए, जब म्यूजिक का के शब्द का जिक्र भी होता है, जब रोमांटिक सॉन्ग्स की बात की जाए, जब मतलब एक इंसान कैसे इतना खूबसूरत गा सकता है और कैसे कितनी खूबसूरत दिख सकती है, जब इसकी बात होती है ना, एक ही नाम याद आती है, एंड दैट इज श्रेया घोषाल. MTV Beats. Hey, I can't hear you. Wait. Hello. Yes, I can hear you. Wait. Yes. Shreya Ghoshal, yes. Are you here? Yes, I can hear you now. Hi. Hi, Shreyas. Yes. Finally. Shreya Ghoshal and I. Finally, ये बात हो रही है. And my boss actually messaged me and told me, देखो, रोना मत और बेहोश मत होना. तो I'm really, पानी वानी सब कुछ तैयार रखे आए हो. अगर कुछ हो जाए तो please, आप संभाल लेना बस. Oh my God. Just continue the conversation. So cute. We have had so many conversations and... before you start introducing me and we do all the interview stuff, मतलब श्रेयस को तो मैं इतने सालों से जानती हूँ, Bangalore days, you know, from radio to MTV, that's an amazing journey, and you have been an admirer of my music. I'm very well aware of it, and I feel so happy to know that I have such a intelligent, humble, sensitive fan, and today he's in MTV Beats doing such amazing things. That's really sweet of you. मुझे बहुत मजा आ रहा है आज. हम तो official conversation करने वाले हैं, but हमारे messages भी जो होते हैं वो बहुत बहुत amazing है. Thank you. Oh my God. Those messages are basically, I don't know, the best memories or the, you know, those screenshot worthy thing जो आप हमेशा अपने साथ रखते हो, उस type की conversations होते हैं. And Shreya, आपने बात की Bangalore days से हम एक दूसरे को जानते हैं. I just want to take you to a little bit of flashback. 2003, 29th May. 8 बजे के आसपास, a family of four, my mom, dad, my brother and I, we had actually come to your house. हम आपके घर आए थे, and we just had a little chat with you. And उस time पे एक बहुत ही interesting सी चीज हुई थी. Your brother, Swami Deep and you, आप दोनों को जाके देखनी थी movie छोटा जादूगर. उस time पे release हुई थी. And wow, you asked your parents. 2003, May 29th, I remember the date. And आपने जाके अपने mummy daddy से पूछा, saying that I want to watch this movie, can we go? And your parents said no. And you guys, both of you, Swami Deep and you just said, okay, fine. And you just sat down. And tab se aaj tak, my parents use this as an example, saying that when Shreya Ghoshal listens to her parents, who are you? My so God. Has... yeah. That is a really, I mean, I actually can't remember this day. Neither, I mean, thanks to you, you reminded me of this moment. मतलब मैं इतनी अच्छी obedient लड़की थी. अच्छा, तो फिर तो अब मम्मी देखो. हमेशा से, अभी भी ऐसा ही है घर पे? नहीं, अभी हूँ, बट मम्मी बोलेगी, देख तू पहले कितनी अच्छी थी, सुनती थी मेरी बात, अभी भी सुनती हूँ. आई थिंक मी एंड माय ब्रदर हैव काइंड ऑफ स्टेड द सेम. बट व्हाट मूवी वाज दैट? छोटा जादूगर. छोटा चेतन तो नहीं, छोटा जादूगर कौन सी मूवी है? नहीं, छोटा जादूगर था, आई रिमेम्बर, बिकॉज़ आई टोल्ड यू आल्सो, सेइंग दैट इट्स अ नाइस मूवी, एंड यू वर लाइक, या वी वांट टू वॉच इट फॉर दैट, एंड आई वाज लाइक, ओके. इट वाज दैट. From that day 2003 to now, nothing has changed, but फिर भी ऐसा लगता है बहुत कुछ चेंज हो चुका है. But the person that you are, the voice that you have, nothing has changed over there at all. You're just the most amazing human being ever.
Thank you. That's so sweet. That's Thank just you. you. So श्रेया, so now Yes. इंटरव्यू मोड ऑन. इतने सारे Yes. सवाल है आपसे पूछने के लिए. आपके फैंस जो मतलब भर भर के मैसेजेस कर रहे हैं सेइंग दैट प्लीज आ श्रेया दी दिस, श्रेया प्लीज आ श्रेया दी दैट, एंड उन सब से मैं तो चुन चुन के कोई कुछ सवाल है हम आपसे पूछ लेंगे. पहले तो आज है वैलेंटाइंस डे, एंड वैलेंटाइंस डे जो है वो मतलब प्यार को हर दिन सेलिब्रेट करना चाहिए, लेकिन एमटीवी बीट्स कह रहा है कि दिल दे के देखो. कभी आपको आज तक क्रेजीएस्ट गिफ्ट क्या मिला है, और आपने सबसे बेस्ट गिफ्ट क्या दिया है ड्यूरिंग वैलेंटाइंस? I should have done some preparation before coming to an interview. Valentine's Day पे तो मेरे लाइफ में तो एक ही वैलेंटाइन रहा है. Then I got married to him. So to be honest, it's been that simple. So Valentine's Day पे रोज मिलना या एक I mean, I think lilies, because he knew that my love for flowers are just extreme, and especially those lilies which are so fragrant. तो मुझे वो हमेशा मिलते थे. फिर चॉकलेट केक, ये बचपन के दिनों की बात है जब हम बहुत यंग थे. फिर अभी तो कुछ कुछ स्पेशल स्पेशल चीजें मिलती रहती हैं अभी भी. बट आई फील दैट दोज स्मॉल स्मॉल जॉयज ऑफ दोज डेज वर एक्चुअली मोर स्पेशल. सो या और यू नो एक हाथ के बने हुए कुछ चीजें, यू नो अ कार्ड और समथिंग लाइक दैट, और सॉन्ग लाइक अ मिक्स टेप, समथिंग लाइक दैट. आई थिंक दीज थिंग्स मैटर मोर टू मी देन एनीथिंग फैंसी. आई हैव नेवर And गिवन are अ you? नो आई हैव नेवर गिवन एनी गिफ्ट. आई एम लाइक दिस. What is this? Are you never giving a gift? नो आई गेट वेरी आई कांट अंडरस्टैंड कि कुछ स्पेशल डे होता है ना, बर्थडेज और वैलेंटाइंस डे. आई जस्ट फील दैट जो मैं करूंगी वो बहुत क्लीशे हो जाएगा, या तो मैं आई थिंक आई जस्ट चिकन आउट एंड आई से कि ओ सॉरी, यू नो हाउ आई एम. दैट्स द स्टैंडर्ड स्टेटमेंट दैट यू नो हाउ आई एम, आई फॉरगेट, आई एम वेरी You're now वेरी using your niceness to for a wrong reason. I think you should totally give a gift अभी. अभी तो नो time आई बन, मतलब बनता अभी है. टाइम अभी तो फिर इतने सालों का मिलके देना पड़ेगा. बाप रे, इट्स अ बिग That's a प्रेशर. good option. श्रेया, आपका ब्रांड न्यू इंडिपेंडेंट सिंगल अंगना मोरे इज नाउ आउट, एक्सक्लूसिवली प्ले हुआ था ऑन एमटीवी बीट्स, एंड वी आर ऑल लविंग द सॉन्ग सो मच. एंड इस गाने पे श्रेया कैन यू सी मी, आई कैन जस्ट अ लिटिल बिट ऑफ डिस्टॉर्शन आई कैन. कैन यू सी मी नाउ? Yeah, now it's clear. So I was talking about you and your brother. आपने हाल ही में एक सिंगल बनाया है कॉल्ड अंगना मोरे, जो एक्सक्लूसिवली प्ले हुआ है ऑन एमटीवी बीट, एंड वी आर लविंग द सॉन्ग. एंड ये सेकंड टाइम आपने कोलैबोरेट किया है अपने भाई के साथ. सो राइट. फर्स्टली फर्स्टली आई वांट टू आस्क यू, आप ना एक यूनिवर्सल दीदी टाइप हो, सब लोग आपको दीदी बुलाता है. कभी कभी सौम्य दी फेल्स एज ही गॉट अ लिटिल इनसिक्योर सेइंग दैट यार दीदी तो मेरी है, आपकी कैसी बन गई? अरे श्रेयस, दीदी मेरे को ना दो आई हैव हैड सो सच इंसिडेंसेस जहां पे कोई यू नो 50 या 60 साल के अंकल आके भी मुझे दीदी बोल चुके हैं. सो आई डोंट थिंक दीदी नाउ एनी मोर मीन सिस्टर. दीदी हैज बिकम अ सफिक्स विद माय माय नेम, श्रेया शेयरिंग दी, एंड इट गोज वेरी वेल बिकॉज आई एम अ बंगाली. सो श्रेया दी साउंड्स परफेक्ट. या आई मीन हैविंग सेड दैट, स्वामी दीप नो आई डोंट थिंक हैज एवर टेकन ऑफेंस टू दैट थिंग. या आई मीन वो मुझे ना, जितना भी मेरा छोटा भाई है वो कुछ ऐसी चीजों में वो मेरा लिटरली मेरा बड़ा भाई है. एंड ही बुलीज मी इनटू यू नो ही गिव्स मी ऑल द लव एंड रिस्पेक्ट. बट व्हेन वी हैव स्पेशली व्हेन वी आर मेकिंग म्यूजिक टुगेदर, सो देन वी विल हैव दीज डिस्कशंस एंड डिबेट्स वेयर ही विल टोटली लिसन टू एवरीथिंग दैट आई हैव टू से, बिकॉज़ यू नो योर दीदी एंड यू आर यू नो व्हाट एवर यू यू हैव टू से से इट. बट आई एग्जैक्टली नो वट आई नीड टू डू. सो मुझे थोड़ा थोड़ा उससे भी डर लगता है, यू नो वो थोड़ा बड़ा भाई टाइप्स है. सो या आई एम अ छोटी दीदी व्हेन इट कम्स टू आवर पर्सनल रिलेशनशिप. जब आप काम करते हो एक दूसरे के साथ, मतलब ऑब्वियसली द डायनेमिक्स थोड़ा सा डिफरेंट होता है, बिकॉज़ यू नो सिब्लिंग्स, ऑफ कोर्स यू आर सिब्लिंग्स फर्स्ट, बट जब काम करते हो तो व्हाट डू यू रियलाइज सौम्यदीप के बारे में जो मतलब डिफरेंट है? व्हाट अबाउट हिज म्यूजिक सेंसिबिलिटीज आपको कुछ ज्यादा इंप्रेस कर गई? आई थिंक मुझे पता नहीं था कि उसमें इतना म्यूजिक भरा हुआ है. वी एक्चुअली रियली इग्नोर्ड दैट साइड ऑफ हिज फॉर द लॉन्गेस्ट टाइम. ऑल्दो ही इज अ हार्डकोर टेकी एकेडमिक पाथ पे गया हुआ लड़का है. ही इज इन द यूएस डूइंग हिज
you know, he's in the startup world of techno things. Like, I don't even know what he does, to be honest. But you know, but somewhere parallelly, he was constantly doing music. Maybe you know, time ki kami ho, maybe struggles ho as a student once you're in the US and then you can't find time for your passions. But he continued to do it, and then he surprised me with when. You know, I never had serious conversations about music with him. I used to always like the fact that he has a very distinct taste for music. He plays the guitar, he follows certain bands, jo ki mujhe pata hi nahi tha kabhi ki ye exist karte hain. So I got to know a lot about the Western music and what's happening out there through him. And then somewhere he started initiating this thing ki that, like, I want to do something like that. Can you give me your voice? So he used me as basically an instrument, as a voice for his composition or his songwriting. And then eventually those things became solid, you know, that it's a good song. Let's release it, kind of a thing. Yeah. Mm-hmm. That's beautiful. Angna More ke saath, aap bas singer nahi ho, aap composer ho is gaane ke. And you also, aapne is gaane ke lyrics likhe hain. So Shreya, lyrics, composing and singing. What other avenues of music aapko explore karna hai? Is there something in your mind you want to do next in terms of music production? And what are the other areas jo aapko bahut zyada interesting lagte hai abhi? I've never put any thought ki mujhe karna kya hai, mujhe composer banna hai. Iske liye maine kabhi socha nahi tha. Ye jo hua ab thoda naturally ho gaya hai. Actually, lockdown actually was a good time in a way ki wo thoda, it pushed me in the creative space a little bit more because I was not doing anything. There was no distraction of going for a gig or a concert or a recording. There were endless number of days with you thinking what to do, you know. I think everyone went through that phase. That's where Angna More got made. And because wo thoda is tarah ka music hai jo thoda mere liye easy hota hai, like bachpan se classical music seekhe hue hai. So ye thoda inspired by Bandish, that format of music, and the writing was appropriately in that direction. So it happened very naturally, and maybe I was in that mindset jahan pe wo balcony mein thoda apne garden mein baith ke thoda gana likhne ka mood hua. But I cannot be 100% sure whether I'll be able to continue that in every project I do, every indie project. Mm-hmm. I'm most open to collaborating with you know, great minds, whether new or, you know, my contemporaries. Agar mujhse kuch khud ho jata hai by chance, then I'll keep it. But I'm not very ki mujhe ab composer ke baad lyricist ke baad mujhe director banna hai, ye sab khwab nahi hai mere. I want to just enjoy the process. You know, chicken and egg situation. Angna More ka kya pehle aaya, lyrics pehle aapne likha ya fir you composed it first? I composed it first. So for me, the mukhda and the antra kind of got made very instantly, you know, in a go. Of course, then whatever little dummy words I had, I kept fine-tuning it over the time. Now, Antra, the verse of this song was something that I wanted to crack it because in a particular bandish, there are only two and two lines. So in all four lines in that structure. But I wanted to break it, of course, and make it a song like Antra. So वहां पे जाके थोड़ा I felt a little more motivated because, you know, I felt कि गाना at the end of the day is about two lovers who are far from each other, and especially in lockdown there were so many such stories जहां पे दो प्यार करने वाले एक दूसरे से दूर हैं, कितने लोग you know overseas अटक गए हैं, घर नहीं आ पा रहे हैं. So their stories and their thought, those things inspired me. I thought कि फिर वो जो feeling होती है when you say you just got married to someone, and or you are just right. Fallen in love with a person and you're in a new relationship. How hard it is to, you know, keep away in that, you know, that is the most sweet, bitter kind of a situation, that pain, right? So from there, the thought came. So the writing is, although it's a very Shuddha Hindi, but it kind of speaks of that.
वी कांट वेट कि आप और भी ज्यादा लिखे, और भी ज्यादा कंपोज करें, और भी ज्यादा गाए. और हमें पता है कि आपके विश लिस्ट, आपने जो एमटीवी बीट्स वांट्स नो में आपने कहा है कि आपको एटलीस्ट 10 इंडिपेंडेंट गाने बनाना है इस साल, एंड वी कांट वेट फॉर ऑल ऑफ दैट. आई एम गोना रिक्वेस्ट यू टू सिंग अंगना मोरे लिटिल लेटर, बट उससे पहले बहुत सारे फन क्वेश्चंस हैं. प्लीज से हाय टू ऑल योर लवली फैंस, दे आर जस्ट गोइंग क्रेजी ऑन द कमेंट्स सेइंग श्रेया दी श्रेया दी श्रेया दी श्रेया दी. यस yes hi to everyone. I'm missing out on so many messages. Itte jaldi aa rahe hai na, so it's very difficult to scroll through them, but yeah, I'll quickly take a few names. Are acha Shamsia, unne to bol diya sing a song, simple. Okay, Sharma Palika, Shreya Ghoshal, we love you. Shikha, Sneha, Krishna Thakur, क्या कम कमक्या, शुभम, हाय एवरीवन, देयर आर टू मेनी मैसेजेस. ओह माय गॉड, आई लव यू गाइस, थैंक यू फॉर जॉइनिंग. दो लाइन हो जाए कोई गाने का. अच्छा, सो अभी हम लोग ने गाना रिलीज अभी किया, अमित त्रिवेदी हैज आल्सो डन सम इंडी प्रोजेक्ट, रिमेम्बर, अभी रिसेंटली गाना रिलीज हुआ है. इट्स गॉर्जियस, दैट विल बी ग्रेट. सो मुझे लगा कि मैं वो थोड़ा गा देती हूं, क्योंकि मुझे गाना बहुत पसंद है. एक्चुअली ये गाना बहुत स्वीट, और दिस इज लाइक अ परफेक्ट वैलेंटाइन सॉन्ग. नो लगन लागी रे तो से प्यारे, बलम के सरे तो से प्यारे, लगन लागी रे तो से लागी रे, बलम के सरे तो से लागी रे, जी में से बसे जादू सा क्यों कर दिया है, मोगरे फूल सी मैं खिली, लम्हा हर पल जुड़ा तुमसे ही रंगीनियां है, सांधी सी खुशबूएं मह किसी, लगन लागे रे तो से लागे रे, बलम केसरी तो से लागे रे. One is allowed to not react. Okay. When you listen to Shreya Ghoshal, I just have to say ki, you know, I want to give a shout out to my best friend Sonu. She actually made me listen to this song for the first time. Mujhe abhi bhi yaad hai, she told me, how do you not know this song of Shreya Ghoshal? And I heard it and I'm so glad ye gana is now available for all of us to listen to and watch, of course. Thank you for singing that song for us, Shreya. Thank you so much. Yeah. And I'm now glad. I have a bunch of fun questions jo aapke fans ne bahut sare bheje, and I also like picked up a couple of them, and I'm going to ask them all to you. Ek movie jo aapka guilty pleasure movie hai. गिल्टी प्लेजर मूवी, मुझे ना जब भी मैं बहुत डाउन फील करती हूँ ना, एक जाके मूवी देख लेती हूँ. बिकॉज लाइक मेनी ऑफ अस हु आर इन आवर यू नो ग्रोइंग अप, नॉट टीन एग्जैक्टली, लाइक ये तो बहुत ट्वेंटीज की बात है मेरी, बट जब भी मैट इज दैट मूवी दैट आई कीप वॉचिंग ओवर एंड ओवर अगेन. आई लव द केमिस्ट्री ऑफ करीना कपूर एंड शाहिद कपूर एंड द डायलॉग्स एंड एवरीथिंग अबाउट इट. And of course, yes. Okay, now this, yes, of course. जिसके लिए आपको national award भी मिला था, and that song is just amazing. And I know this is a little too much, but अगर ऐसी dialogue उस movie की जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद है, and you can say it like Kareena Kapoor, is there a dialogue like that? मैं अपनी favorite हूँ. Correction, आप सबकी favorite हो, just FYI. But nobody does it like Kareena. She's incredible. Nobody does it like Kareena. Right, huh? The funniest WhatsApp group that you're a part of? Oh, I have lots of them. There are some, actually the funniest ones are the ones where there are a lot of elders and the family groups where you end up just, and wahan pe har group ke baad ek namaskar aa jata hai, you know? This emoticon. Highest used emoticon. Yes. Wo WhatsApp forwards and the good mornings and this namaskar, I find them the most funniest ones. So yeah, I think those family groups and the extended family groups are the funniest ones. And the funniest WhatsApp group name? I don't know, we have a group amongst just
Let me, my brother, my husband, Shiladitya, and his sister. I think we are just four or five of them, and we just share these reels or any of these memes constantly on that group. And for some reason, it was called Jim Corbona. I don't know, I mean, from where? Jim Corbona means like, मैं जिम नहीं करूंगी. Oh, So, अच्छा, ओके. I can't remember why this name came to that group and it continued so, and it is the biggest confusion or mystery. Why do we have that name for that group? That's so Yeah, funny. makes no sense. श्रेया, आपके ना बहुत सारे फैंस हैं, मिलियंस ऑफ फैंस, जो आपको हर रोज आपके सोशल मीडिया को स्टॉक करते हैं टू सी व्हाट यू आर अप टू. आपने कभी किसी फैन के अकाउंट को स्टॉक किया है टू जस्ट सी कि बच्चे कर क्या रहे? अरे हाँ, ऑल द टाइम आई डू इट एंड दे आर वेरी मच अवेयर बिकॉज ना अब तो मुझे पता है कि ना द मोमेंट आई हैव सीन अ स्टोरी और समथिंग वो तो दिख जाता है ना किसने देखा है. करेक्ट. सो अब मैं कितना छुपा छुपा के करूं अगर मुझे देखना है कुछ. टू बी ऑनेस्ट आई समटाइम्स सी सडनली आई एम ट्रेंडिंग ऑन ट्विटर फॉर एग्जाम्पल. यस. सो आई से कि ये मैं क्यों ट्रेंड कर रही हूँ. सडनली 8 बजे मुझे कुछ मैसेज आ रहा है, या यू आर ट्रेंडिंग ऑन ट्विटर. बट मैंने करा क्या है, लेट मी जस्ट गो एंड सी वॉट हैपेंड. सो देन आई विल जस्ट गो टू द प्रोफाइल एंड जस्ट सी फ्रॉम वेयर दिस स्टार्टेड हैपनिंग, वॉट मेड इट, वॉट वॉज द ट्रिगर पॉइंट. और समटाइम्स इवन अ न्यू सॉन्ग हैज रिलीज्ड और समथिंग विच आई एम नॉट अवेयर ऑफ. मेनी टाइम्स आई एम वेरी ओब्लिवियस टू मोस्ट ऑफ द थिंग्स दैट इज हैपनिंग इन माई लाइफ. सो आई गो एंड चेक माई फैंस पेजेस एंड वॉट दे राइट. That's it. Now all the fans, including me, are gonna put so much effort in putting our social media game ahead of everybody because Shreya Ghoshal mein stalk karti hai, guys. That's a headline. I know, and they all know एक I do it quietly. एक वेब शो या फिर टीवी सीरीज जो आपके लिए क्लासिक है, that you can always go back to. Friends, it's ultimate. Like I can watch it like non-stop. Wo seasons khatam ho gaye, wapas rerun from the first season, first episode. It's just the I feel good. One of the best Add your favorite character ever. from Friends. It's a tie between Chandler and Joey. I think both are damn cute. I love Joey No. because he's so kind of dumb and he's a foodie. So and Chandler for his just basic random jokes and the face that he makes. जब ये लाइव शुरू हुआ था, आई वाज ऑलमोस्ट गेटिंग इनटू फीबी एंड आई वाज लाइक माय आईज माय आईज माय, Oh yeah. बिकॉज़ आई गेट टू सी यू. Phoebe, Phoebe, Phoebe too. Sorry, I'm so sorry. Actually, the phases change. The Phoebe's weirdness is something I relate to sometimes. I think I'm a little bit like Phoebe at times. I have That was my many next question. quirks. Was it? Yeah, Yes. I think I relate to Phoebe because her quirkiness, her randomness is so much. I sometimes feel I have such unpredictable behaviors and things that I like, and nobody will understand why I like and why I do those things. So I do relate to her. Phoebe fans forever. Last Yeah. question in this series. आप कभी bargain करते हो? बहुत बुरा बार्गेन करती हूँ. जो जो बार्गेन शुरू किया तो ज्यादा पैसे दे के आती हूँ. मतलब I'm telling I don't know. अच्छा, मेरी फ्रेंड्स वगैरह व्हेन वी वर यंग, हम लोग से फैशन स्ट्रीट जाते थे और फैशन स्ट्रीट में हर किसी ने शॉपिंग की है अपने बचपने के दिनों में. एंड इफ यू हैव नॉट गॉन टू फैशन स्ट्रीट, यू हैव नॉट सीन बॉम्बे, राइट? सो अच्छा, राइट. वो 50 रुपए की अगर चप्पल है फॉर एग्जाम्पल, तो मैं 200 रुपए देके आई. ऐसी सच्ची बात है. बिकॉज आई फेल्ट सो बैड विद द होल दैट द पर्सन हु इज सेलिंग हिज सेइंग कि दीदी ये माल आपको कहीं नहीं मिलेगा, पूरे इंडिया में ढूंढ के देखो. फिर कि हाँ, करेक्ट है, आई विल कॉपी दैट पर्सन एंड गिव एक्स्ट्रा 200 रुपए में खरीद के आई हूँ. एंड जो चीज 2 दिन में फट चुकी, ऐसी वाली चीज है वो. सो या एंड माय फ्रेंड्स जस्ट वर लाइक, व्हाट, यू आर यूजलेस, कंप्लीटली यूजलेस. फाइनली, वन थिंग टू नेवर लर्न फ्रॉम श्रेया घोषाल इज टू बार्गेन. कांट. बाकी सारी चीजें प्लीज सीखो श्रेया घोषाल से. एंड बिकॉज आज वैलेंटाइन्स है, कुछ लव रिलेटेड क्वेश्चन तो बनता है. सो क्विक क्वेश्चन अबाउट लव. डू यू बिलीव इन लव एट फर्स्ट साइट? या आई थिंक दैट इज यू डू? सो ट्रू. एंड इट इज नॉट जस्ट विद अ पर्सन, इट कैन बी विद अ थिंग, इट कैन बी विद अ पेट. आई थिंक
I believe in souls that they are meant to be together when they are in the same room. They were like destined to be there together. कुछ तो पास्ट कनेक्शन होगा, दैट्स वाई दे आर हियर एंड दैट इट्स सपोज टू बी. सो वेदर इट्स फ्रेंडशिप्स, वेदर इट्स लव, लाइक रोमांस, आई बिलीव इन फर्स्ट लव एट फर्स्ट साइट. Your love story in a song. कौन सा गाना होगा जो आपके लव स्टोरी को एक गाने में डिस्क्राइब कर सकता है? लव स्टोरी को डिस्क्राइब करता है बहुत कॉम्प्लेक्स लव, मतलब द फीलिंग्स दैट वी हैव गॉन थ्रू ओवर दैट मेनी इयर्स, इट्स सो कॉम्प्लेक्स. बट आई थिंक ये गाना है एक्चुअली, वो रोमांटिक गाना नहीं है, लेकिन इतनी सी हंसी, इतनी सी खुशी, इतना सा टुकड़ा चांद का, ख्वाबों के तिनको पे चल बनाए आशिया. आई थिंक दैट इज द काइंड ऑफ पर्सन आई एम, एंड शीला दत्तिया इज ऑल्सो. लाइक हम बहुत छोटी छोटी खुशियों में अपना अपने आशिया बनाते हैं. सो आई थिंक दैट सॉन्ग इज द राइट वन. Hashtag adorable. एक गाना, एनी सॉन्ग के, आपका गाना नहीं, कोई भी गाना पूरे मतलब जो आपने सुना है जो लव को बेस्ट डिस्क्राइब करता है इन टर्म्स ऑफ लिरिक्स, लाइक ये लिरिक्स आपको इट स्टेज विद यू. मुझे एक्चुअली पुराने गाने ही ज्यादा मुझे लगता है, द सॉन्ग्स ऑफ 60s एंड 70s वर सो डीप एंड दे वर सो दे कमिंग फ्रॉम अ वेरी रियल प्लेस, दे वर नॉट कॉन्कॉक्टेड. सो आई थिंक लाइक अ सॉन्ग लाइक अगर मुझसे मोहब्बत है मुझे सब अपने हम दे दो, इन आँखों का हर एक आंसू मुझे मेरी कसम दे दो, ये सब गानों पे मैं मेल्ट हो जाती हूँ. आई थिंक ऐसा कोई इंसान अगर आपके सामने आके गा दे, लाइक ये शब्दों में आपके कानों में आके कोई गा दे, तो आपको उस शख्सियत से प्यार कैसे नहीं हो सकता है. वो आई थिंक दैट्स द ब्यूटी ऑफ द That ओल्ड is सॉन्ग and the lyricists of that so time. true. Okay, now this or that, दो ऑप्शंस मैं आपको दूंगा, तो आपको चूज करना है बिटवीन वन ऑफ देम. ओके, अ डिनर डेट विद योर हस्बैंड और अ गर्ल्स नाइट आउट विद योर गर्लफ्रेंड्स. So, चलो आज वैलेंटाइंस डे है तो डिनर डेट विद माय हस्बैंड, डिच द बीच पर्सन और अ गर्लफ्रेंड. माउंटेन्स पर्सन? यू लव द बीचेस और द माउंटेन्स? बीचेस, या रसगुल्ला और खीर कदम? रसगुल्ला. एंड द लास्ट क्वेश्चन, द नेक्स्ट टाइम आई कम टू बॉम्बे, आर यू गोना मीट मी, येस और नो? एब्सोल्युटली दैट्स इट, दैट्स इट. नहीं चाहिए था मुझे. श्रेया घोषाल, थैंक यू सो मच फॉर गिविंग मी पॉसिबली द बेस्ट डे ऑफ माई लाइफ. थैंक यू. मतलब इस दिन के लिए आई थिंक यू नो दैट हाउ लॉन्ग आई हैव वेटेड टू जस्ट टॉक टू यू लाइक दिस समडे. एंड ये तो मतलब बस ऑनेस्टली ये बस शुरुआत है. एक दिन ऐसा भी होगा जहां पर हम फेस टू फेस बात करेंगे ओनली अबाउट म्यूजिक, अबाउट योर म्यूजिक एंड जस्ट एवरीथिंग अंडर द सन. एंड इट्स गोना बी द बेस्ट कॉन्वर्सेशन एवर. थैंक एंड यू. जस्ट थैंक यू फॉर बींग यू एंड थैंक यू फॉर बींग सच अ बिग इन्फ्लुएंस टू ऑन ऑल आर लाइव्स एंड स्पेशली माइंड एंड जस्ट बींग द मोस्ट अमेजिंग पर्सन एवर. एंड जाने से पहले आई जस्ट वांट यू टू सिंग अ फ्यू लाइंस ऑफ अन्ना मोरे फॉर ऑल ऑफ अस. यस एंड ऑल्सो शेयर्स, थैंक यू फॉर द एमटीवी आर्टिस्ट ऑफ द मंथ होल एक्सपीरियंस. आई रियली एंजॉयड गिविंग दोज इंटरव्यूज एंड डूइंग द काउंटडाउन्स, इट वाज सो मच फन. एंड ऑफ कोर्स टॉकिंग टू यू टुडे ऑन दिस इंस्टाग्राम लाइव वाज एब्सोल्युटली एडोरेबल. नेक्स्ट टाइम जरूर रसगुल्ला खाएंगे जब व्हेन यू कम टू बॉम्बे, वी विल डू इट टुगेदर. एंड यस, अभी अभी अन्ना मोरे की लाइन्स. आओ सजन अंगना मोरे, आओ सजन अंगना मोरे, दिन रैन तुमरी याद सताए, आओ सजन अंगना मोरे, आओ सजन अंगना मोरे, आओ सजन
थैंक यू श्रेया घोषाल, थैंक यू सो मच, थैंक यू थैंक यू सो मच, एंड सी यू बाय, सून, सी यू सी यू सून, सून, जस्ट से हेलो बाय टू ऑल योर फैंस, आई थिंक अदरवाइज यस, दे गोना रियली होल्ड इट अगेंस्ट मी. या हाय मीना, हाय माया कोहली, हाय एवरीबॉडी. इतने सारे मैसेजेस आके चले गए. ऑफ कोर्स ये जब लाइव खत्म हो जाएगा तो मैं सारे पढ़ूंगी. थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर, एंड यू नो यू गाइस सपोर्ट मी इन एवरीथिंग दैट आई डू. इट फील्स लाइक आई एम ब्लेस्ड, एंड आई मस्ट हैव डन सब बहुत बड़े बड़े पुण्य किए होंगे पिछले जन्म में, दैट आई हैव सच अ ब्यूटिफुल फैमिली. थैंक यू, एंड आई विल बी बैक अगेन. कुछ ना कुछ तो करते रहेंगे लाइव. आई विल डू अगेन, सो आई विल सिंग मोर फॉर यू नेक्स्ट टाइम. थैंक Thank you so much, Shreya. Lots of love always. And see you soon. यू, बाय. Bye. Okay. This has happened, and my bosses, आप देख रहे हो तो just FYI, ना मैं नहीं रोया हूँ, ना ही मैं बेहोश हुआ हूँ. So it's all good in the hood. Thank you. We all love Shreya Ghoshal. Thank you for all your lovely comments. आपके सारे प्यार के लिए बहुत सारा thank yous. 7 बजे को वी गन बी बैक. दर्शन रावल होने वाले हैं हमारे साथ एंड बहुत मजा आने वाला है. सो डोंट गो एनीवेयर, कीप हैविंग फन यहाँ पे, मतलब दिल देके देखो आप MTV बीट्स पे. ओके, सी यू शार्प एट 7. हैव अ ग्रेट इवनिंग अहेड.